धूप से सराबोर खेत में 4 महीने के बच्चे हंसी और खेल में आनंदित होते हैं। उनकी खुशी शांत परिदृश्य में गूंजती है। बच्चों के बीच एक प्यारा भेड़ का बच्चा धीरे से एक रंगीन गेंद को धकेलता है। उसका चंचल इशारा दृश्य के आकर्षण को बढ़ाता है। शिशुओं और भेड़ों की प्यारी नजरें मिलती हैं। उनकी आंखों में शुद्ध आनंद और स्नेह झलकता है, जो एक दिल को छू लेने वाला संबंध बनाता है। सूर्य की रोशनी खेत को नहलाती है, जो आदर्श दृश्य पर एक सुनहरा प्रकाश डालती है, जहां मासूमियत और प्रकृति सद्भाव में आपस में जुड़ते हैं। भेड़ खड़ी है, उसका शरीर खेत में लंबी छाया डाल रहा है। बच्चों के खेलने से घर में धूप आती है, उनकी हंसी कमरों में गूंजती है। एक अप्रत्याशित मेहमान खिड़की से झांकता है, उसकी आंखों में जिज्ञासा चमक रही है। बच्चे मुड़ते हैं, उनकी चंचल ऊर्जा खुशी से आश्चर्य में बदल जाती है। युवा निमंत्रण की एक कोरस में वे चिल्लाते हैं, अंदर आओ और हमारे साथ खेलो। भेड़ खिड़की पर बनी हुई है, उसका भाव विस्मय और हिचकिचाहट का मिश्रण है। विशाल आकाश के नीचे एक देहाती सिम्फनी खुलती है, क्योंकि बच्चे और भेड़ें रमणीय खेत में स्वतंत्र रूप से घूमते हैं। मासूमियत और प्रकृति की एक टेपेस्ट्री में बच्चों की हंसी भेड़ों की कोमल मिमियाहट के साथ मिल जाती है। बच्चों की आंखें आश्चर्य से चमक उठती हैं जब वे जंगली फूलों की नाजुक सुंदरता की खोज करते हैं। उनकी हंसी हवा में गूंजती है। एक चंचल नृत्य शुरू होता है, क्योंकि बच्चे और भेड़ें एक लापरवाह खेल में शामिल होते हैं। उनकी आत्माएं आनंदमय सद्भाव में आपस में जुड़ी हुई हैं। भेड़ अपनी नरम ऊन और कोमल आंखों से बच्चों के मासूम खेलों में स्वेच्छा से भागीदार बन जाती हैं, जो शुद्ध आनंद का दृश्य बनाती हैं। इस शांत आश्रय में समय स्थिर हो जाता है, क्योंकि बच्चे और भेड़ें शुद्ध, बिना मिलावट की खुशी के क्षण साझा करते हैं। उनके दिल एक अदृश्य बंधन से जुड़े होते हैं। विशाल आकाश के नीचे बच्चों की हंसी खेत को भर देती है। हर पल शुद्ध आनंद का एक फव्वारा। बेफिक्र माहौल टूट जाता है, क्योंकि एक बच्चा गिर जाता है। उसकी चीखें हवा में गूंजती हैं। घायल बच्चे के चेहरे पर आंसू बहते हैं। एक भेड़ संकट को महसूस करते हुए बच्चे के पास दौड़ती है। उसकी आंखें चिंता से भरी हैं। जैसे ही एक भेड़ अस्पताल की ओर दौड़ती है, सड़कों पर दहशत की लहर दौड़ जाती है। उसके पीछे मेमनों का एक कीमती माल नाजुक रूप से संतुलित होता है। तत्काल आवश्यकता से प्रेरित होकर भेड़ की चिंतित आंखें चारों ओर घूमती हैं, जो सुरक्षा तक पहुंचने की तीव्र आवश्यकता को दर्शाती हैं। प्रत्येक कदम उसकी अटूट दृढ़ता का प्रमाण है। समय के खिलाफ एक दौड़, जिसमें उसके युवाओं का जीवन दांव पर लगा है। अस्पताल करीब आता है। आशा की किरण के रूप में भी हर आखिरी ताकत जुटाती है। अंतिम गति के साथ भेड़ आती है, अस्पताल के दरवाजों के सामने गिरती है। उसका मिशन पूरा हुआ। बांझ अस्पताल के अंदर भेड़ बच्चों का मार्गदर्शन करती है, डॉक्टर की देखभाल में, सांत्वना की तलाश में। डॉक्टर का कोमल स्पर्श शांत का एक क्षण प्रदान करता है। बांझ वातावरण में उपचार का वादा। कोमल देखभाल के साथ डॉक्टर बच्चों का इलाज करते हैं, दृश्य और अदृश्य दोनों घावों को ठीक करते हैं। भेड़ बच्चों के पास सतर्कता से बैठती है, एक मूक अभिभावक जो आराम और अटूट समर्थन प्रदान करता है। अस्पताल के हृदय में भेड़ की आरामदायक उपस्थिति बच्चों को घेरे हुए है। अनिश्चितता के बीच आशा की किरण। अस्पताल का वार्ड बच्चों के ठीक होने की शांत ऊर्जा से गूंजता है, जो नरम दिन की रोशनी में नहाया हुआ उपचार का स्वर्ग है। कृतज्ञता के एक कोमल क्षण में एक बच्चा एक शराबी भेड़ को गले लगाता है, जो आराम और स्वस्थ होने का प्रतीक है। भेड़ शांति से खड़ी है, उसकी कोमल उपस्थिति युवा रोगियों के लिए एक मौन आश्वासन है। एक और बच्चा पास आता है,
भेड़ की मुलायम ऊन को सहलाने के लिए हाथ बढ़ाता है, स्नेह और धन्यवाद का इशारा। कमरे में बच्चों को अपने ऊनी दोस्त की उपस्थिति में सांत्वना और आनंद मिलता है, जिससे हंसी धीरे धीरे गूंजती है। भेड़ अपने प्यारे युवा दोस्तों से घिरा हुआ अस्पताल के दिल में आशा और उपचार की किरण के रूप में खड़ा है। खुले आसमान के नीचे बच्चे और भेड़ें खुशी से खेत की ओर लौटते हैं। बच्चों के ऊनी साथियों के साथ चंचल ढंग से बातचीत करते हुए हंसी गूंजती है। भेड़ें भी इसी तरह प्रतिक्रिया करती हैं। उनकी मिमियाहट बच्चों की खुशी भरी चीखों के साथ तालमेल बिठाती है। इस आदर्श स्थान में हर कदम के साथ दोस्ती के बंधन गहरे होते हैं। वे हमेशा के लिए दोस्त रहेंगे। वर्णन की कोमल आवाज वादा करती है, जो दृश्य को शाश्वत स्नेह में सील कर देती है। उनकी हंसी और खेलकूद मासूमियत की एक सिम्फनी बनाते हैं, जो अनंत मित्रता का एक चित्र चित्रित करते हैं।